શહેરના ભરથાણા વિસ્તારમાં આવેલા નંદુબા ઇંગ્લિશ એકેડમીના શાળાના પ્રથમ દિવસે પર્યાવરણ સપ્તાહ નિમિત્તે બે હજાર વિદ્યાર્થીઓએ મધર અર્થના રૂપમાં પર્યાવરણની જાળવણીનો સંદેશો આપ્યો હતો શહેરના ભરથાણા વિસ્તારમાં આવેલા ડીસી પટેલ નવનિર્માણ એજ્યુકેશન કેમ્પસ સીબી પટેલ સ્પોટ કેમ્પસ સંચાલિત નંદુબા ઇંગ્લિશ એકેડમી પ્રથમ દિવસે પર્યાવરણ સપ્તાહ નિમિત્તે બે હજારથી વધારે વિદ્યાર્થીઓ સાથે મળી માનવ સાંકળ બનાવી એક ઝાડનો આકાર બનાવ્યું હતું વૃક્ષારોપણ પણ કરીને સંકલ્પ પણ લીધો કે પર્યાવરણની રક્ષા માટે હર હંમેશા તૈયાર રહેશે પ્રિન્સિપલ ડોક્ટર મોનિકા શર્માએ જણાવ્યું કે આજે પર્યાવરણ સપ્તાહ તરીકે ઉજવણીના ભાગરૂપે પ્રથમ દિવસ ઉજવાયો હોય જેમાં વિદ્યાર્થીઓ જોડાયા હતા અને પ્રતિજ્ઞા પણ લીધી હતી नमस्ते आई एम डॉक्टर मोनिका शर्मा प्रिंसिपल ऑफ नंदू बा इंग्लिश अकेडमी दट इज एसोसिएट विद डीसी पटेल नॉर्मा एजुकेशन कैंपस और सीवी पटेल ग्रुप आज पर्यावरण सप्ताह के उपलक्ष्य में जो कि स्कूल का आज प्रथम दिवस था सारे बच्चों ने यहाँ पे अपना पौधे लेकर आए और पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में जो कि छः छः जून से मनाया जा रहा था उसके उपलक्ष्य में दो से भी ज्यादा पौधों का यहाँ पर यहाँ पे, पे रोपण करा और पर्यावरण को शुद्ध और स्वस्थ बनाने के लिए मदर अर्थ के को आगे के नर्चर करने के लिए यहाँ पे बच्चों ने काफ़ी रोचक और काफ़ी एक्टिविटी करी जिससे कि उनमें जागरूकता आए और पर्यावरण बचाने के लिए और एन्वायरमेंट को बनाए रखने के लिए आज प्रथम दिवस पर दो हजार से भी ज्यादा विद्यार्थियों ने दो हजार से भी ज्यादा प्लांट पर लगाए इस तरह से हम लोग बच्चों को पर्यावरण के प्रति जो जागरूकता है उसके बारे में आंदोलन जो है पीएम मोदी के द्वारा चलाया जा रहा है उसको आगे बढ़ाने में हम लोग बच्चों को प्रोत्साहन करते हैं और हमारे बच्चे एक संदेश दे रहे हैं कि मदर अर्थ को बचाना कितना आवश्यक है और पर्यावरण को शुद्ध करना बहुत जरूरी है तो वृक्षारोपण इज द नीड फॉर अस एंड पर्यावरण इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसर्ट फॉर अस जो कि हमारी जनरेशन है, उसके लिए हमें पर्यावरण बचाने के लिए सतत और सतत प्रयास करना चाहिए और पीएम मोदी को हम लोग सपोर्ट करते हैं जय जा हिंद जय भारत रिपोर्ट